भारत के प्राचीन जंगल विश्व के सबसे पुराने और समृद्ध वनस्पति क्षेत्रों में से एक है। यहाँ के जंगलों में विविध प्रकार के पेड़ पौधे, जड़ी बूटियां और वन्य जीव पाए जाते हैं। पश्चिमी घाट, सुंदरबन, सतपुड़ा और हिमालय क्षेत्र के जंगलों की जैव विविधता अद्वितीय है। इन वनों में बाघ, हाथी, गैंडा, बारहसिंगा जैसे दुर्लभ जानवरों के साथ साथ सैकड़ों पक्षी प्रजातियां भी रहती हैं। भारत के प्राचीन जंगल न केवल पर्यावरण को संतुलित रखते हैं, बल्कि आदिवासी समुदायों के जीवनयापन का प्रमुख स्रोत भी हैं। इनकी सुरक्षा और संरक्षण देश की प्राकृतिक धरोहर को संजोए रखने के लिए आवश्यक है।